ओ भाई ये क्या सीन हो गया। शेट शेट याती भाई गाड़ी से उतरो जल्दी, एक्सीडेंट हो गया बहुत तगड़ा। मतलब वो लड़की पहले गलत इंडिकेटर देके मुड़ रही थी, उसे तो कोई कुछ नहीं बोल रहा, सब मेरे पे चढ़े जा रहे हैं। इतनी तेज गाने चल रहे हैं, ऊपर से हूटर लगा रखा है गाड़ी में। मैं इतनी प्यारी लड़की को ठोक दिया तूने, चल थाने अब। देख रहे हो भाई, वो गलती नहीं दिख रही उसकी, प्यारी है ये। बहुत जल्दी दिख गई यार, हद हो गई आज तो। सालो मेरा